नया साल है और साथ ही में काफ़ी सारी सर्द भी है, तो जैसा कि दो युवक आ रहे हैं हम इनसे पूछते हैं कि इतनी सर्द क्यों है। आइए भाई साहब, आप क्या कहना चाहेंगे, इतनी ठंडी क्यों है? अरे भैया हम नए आए हुए हैं, इनसे पूछ ले यार। बेटा अब मेरी बारी है। तो आप क्या कहना चाहेंगे, इतनी ठंडी क्यों है? अब्बा जो थे हमारे वो फ्रिज खोल के चले गए थे तो ठंडी बढ़ गई। भाई साहब हम पूछ रहे ठंडी का क्या चूती हो अबे जैसा अजीब बेवकूफ़ी वाली बात सवाल कर रहा हूँ, ऐसा लग रहा है हम हिमालय में जो है बर्फ घिस दिए हैं कि सर्दी बढ़ गई। अरे भाई हमें क्या पता, सर्दी हर जगह बढ़ रही है, हम ही जिम्मेदार हैं, तुम हमसे पीछे पड़े हो यार। म्यूजिक